Hello everyone, welcome to Indian Judicial Service. Today we are taking question number 71 to question number 80. Today I am only taking 10 questions because of these questions are very important and their provision are very important. So it takes some time to explain this provision, that's why I am take only 10 questions here. And I also try here to explain in Hindi also, because many viewers send message, so please explain in Hindi also. That's why I am trying to speak in Hindi as well as English. Now question number 71. Joining of two or more independent, so here two or more independent respectable inhabitant of locality which place is to be searched is the mandate under subsection 1 of section 100 CRPC, subsection 2 of section 100 CRPC, subsection 3 of section 100 and subsection 4 of section 100. So first of all, the question is asked here, the two or more person are present at the time of search is mandate. So यहाँ पर ये कहता है कि जहाँ पर सर्च की जा रही है उस स्थान पर कम से कम दो व्यक्ति या दो से अधिक व्यक्तियों का होना अनिवार्यता है. ये प्रावधान किस सेक्शन में दिया गया है? तो ये प्रावधान हमारे ऑप्शन डी इज करेक्ट हियर, सेक्शन सब सेक्शन 4 ऑफ सेक्शन 100. सो अब हम लोग चर्चा करते हैं कि इस सेक्शन 100 में क्या दिया गया है, विच प्रोविजन इज प्रोवाइडेड अंडर सेक्शन 100. सो द हेडिंग ऑफ द सेक्शन 100 इज द सर्च अ पर्सन इन चार्ज ऑफ क्लोज्ड प्लेस टू अलाउ सर्च. सो हियर सेक्शन 100 प्रोवाइडेड दैट द पर्सन हु इन चार्ज of closed place to allow search. So when the police officer want to search that place, police duty of the police is to show the search warrant to that person who is under the closed place, who is in the inside the closed place. So here first important point, showing the search place. Search warrant. Now point 2 here, and these or those persons who are inside the closed place provide the facility to the police officer and provide and allow to enter the premise, allow the enter to the house or room or premises. So here important point here, to allow to enter. Third important point here, provide facility. So जब भी पुलिस ऑफिसर सर्च करने के लिए क्लोज यानी बंद कमरे में या बंद किसी मकान या घर में जाता है, तो जो भी व्यक्ति उस घर में रहता है तो वो पुलिस ऑफिसर को वारंट दिखाने पर उसको घर में एंट्री करने देगा. दूसरी चीज, उसको सभी सुविधाएं देगा जिससे वो अपनी सर्च को आसानी से कर सके. तो ये चीज़ें थी इसमें. नाउ सब सेक्शन 2 ऑफ 100, subsection 2 of 100 provided that here, ki if that person who is under the custody of a premises, house or a building not allow the police officer to search or enter, in that condition the police officer use the provision of subsection 2 of section 47. So here first important point here, not possible to enter, and second one here, police officer executing here warrant as under section 47 subsection 2. So under subsection 2 of 47 provided that if the police officer is want to search inside the room, inside the premises or closed place, he has power in this section to
ब्रोकन द विंडोज़ गेट एंड लॉक्स, यानी इस सेक्शन में ये कहता है कि जहाँ पर उपधारा एक के अंतर्गत व्यक्ति पुलिस को एंट्री दे रहा है, परंतु उपधारा दो में अगर वो एंट्री नहीं देता है तो पुलिस ऑफिसर धारा उपधारा 247 के तहत उस प्रेमिसिस के घर के खिड़की या गेट को या तालों को तोड़कर एंट्री कर सकता है। तो ये बात इसमें कही गई है। अब आते हैं सब सेक्शन 300। इन इफ द पुलिस रीजनेबली सस्पेक्टिंग ऑफ कंसीलिंग द थिंग्स बाय अ सच पर्सन, अगर पुलिस को लगता है कि यहाँ पर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके पास कुछ ऐसी चीज़ है जिसको पुलिस सर्च कर रही है या उस सर्च का कोई भाग है, तो पुलिस ऑफिसर इज ऑथराइज टू सर्च दैट पर्सन, एंड इफ दैट पर्सन इज लेडी सो इन दैट टाइम द सर्च इज कंडक्टेड बाय द वुमेन पुलिस ऑफिसर, बट विद स्ट्रिक्ट रिगार्ड ऑफ डिसेंसेंसी ऑफ वुमेन, यहाँ पर जब महिला का सर्च लिया जाएगा किसी महिला के द्वारा तो उसमें उसके सम्मान को देख कर लिया जाएगा, सम्मान के साथ उसके साथ सर्च किया जाएगा। तो यहाँ पर ये प्रोविजन बताया गया, लुक एट हियर, सो इफ द थिंग्स हियर रीजनेबल सस्पेक्ट ऑफ कंसीलिंग थिंग्स एंड सेकेंड पॉइंट हियर द सर्च कंडक्टेड बाय द वुमेन इफ द कंसील्ड पर्सन इज वुमेन, दोज हु आर ट्राइंग टू कंसील समथिंग कंडक्टेड बाय मैन ऑब्लिक वुमेन। सो नाउ सबसेक्शन 4, दिस इज द आंसर ऑफ अवर क्वेश्चन, सबसेक्शन 4 ऑफ 100। सबसेक्शन 4 प्रोवाइडेड एट हियर द सर्च शैल बी कंडक्टेड इन प्रेजेंस ऑफ टू और मोर लोकल रिस्पेक्टेबल इनहैबिटेंट, सो देयर इज सर्च कंडक्टेड टू और मोर लोकल इनहैबिटेंट, विच टाइप ऑफ इनहैबिटेंट रिस्पेक्टेबल इन तो इस सेक्शन में ये कहता है इस सब सेक्शन 4 में कि जहाँ पर सर्च की जा रही है तो दो व्यक्तियों को गवाह के तौर पर बुलाया जाएगा कि जो भी चीज़ें सर्च होकर अटैच की जा रही हैं उसको जो है वो लोग देखें और उनके सामने वो किया जाए, उसको लेखबद्ध किया जाए। तो यहाँ पर जो भी व्यक्ति बुलाए जाएंगे वो सम्माननीय व्यक्ति होने चाहिए उसी आसपास की लोकेलिटी के, सम्माननीय मतलब जिनके ऊपर कोई किसी गंभीर तरह के आरोप ना लगे हों, जो किसी चोरी डूट लकैरी इस तरह के अपराधों में ना संलिप्त हो ऐसे तरह के। तो अगर इस तरह के व्यक्ति नहीं आते, इफ़ दीज टाइप ऑफ पर्सन आर नॉट प्रेजेंट व्हेन द सर्च इज कंडक्टेड, सो पुलिस ऑफिसर इशूज द रिटन ऑर्डर टू अदर लोकेलिटी नियर बाय लोकेलिटी टू प्रेजेंट टू और मोर टू पर्सन एट द टाइम ऑफ सर्च। अगर वहाँ पर उस लोकेलिटी का कोई भी व्यक्ति नहीं आता है रिस्पेक्टेबल पर्सन सर्च के दौरान, तो पुलिस ऑफिसर रिटन ऑर्डर देकर उसके आसपास की दूसरी लोकेलिटी के दो व्यक्तियों को बुलाएगा जो कि सर्च के दौरान पर वहाँ मौजूद रहेंगे और जो भी सर्च के दौरान जो चीज़ें लेखबद्ध की जाएंगी उनको वो लोग देखेंगे और जो है अपने ध्यान जहन में रखेंगे। तो ये सेक्शंस जो हैं यहाँ पे बताते हैं, हमारे क्वेश्चंस के सारे सेक्शन कंप्लीट हो गए। इसमें 4 सेक्शन और हैं, सब सेक्शन 5 है जो ये बताता है कि जो भी चीज़ें अटैच की जाएंगी उनकी लिस्ट बनाई जाएगी और वो लिस्ट जो होगी वो उस पर्सन को प्रोवाइड कराएगी जिसकी कस्टडी में वो प्रोमिसिस था या जो भी उसका प्रोमिसिस का इंचार्ज था या बिल्डिंग का इंचार्ज था उसको वो लिस्ट दे दी जाएगी। ये बात कहती है सब सेक्शन 5। सब सेक्शन 6 क्या कहता है यहाँ पे, तो सब सेक्शन 6 प्रोवाइड करता है कि उसकी जो कॉपी होगी वो इनको प्रोवाइड करा दी जाएगी, वो जो लिस्ट है, और यहाँ पर जो लिस्ट प्रोवाइड की जाएगी और उसके बाद जो भी ऑक्यूपेंट होंगे वो
उसमें जो है लिस्ट में उस विटनेस के भी साइन होंगे जो विटनेस हम लोगों ने सब सेक्शन 4 में आए थे। सब सेक्शन 5 में जो लिस्ट तैयार की गई वो विटनेस के सामने होगी, उसके अटेस्टेड होगी और उसके अटेंड में होगी। सब सेक्शन 7 क्या कहता है यहाँ पे? सब सेक्शन 7 प्रोवाइड करता है कि जो भी सब सेक्शन 3 के तहत संपत्ति पजेशन में थी जिसको लिया गया है उसकी कॉपी जो है उस व्यक्ति को डिलीवर कर दी जाएगी, जो भी लिस्ट की कॉपी बनी है उसको डिलीवर कर दी जा रही है। एंड सब सेक्शन 8 कहता है यहाँ पे कि जहाँ पर पुलिस ऑफिसर को रिटर्न ऑर्डर करने का नोटिस दिया हुआ है, पावर दी गई है सब सेक्शन 4 में, अगर व्यक्ति नहीं आता है, इफ़ अंडर सेक्शन सब सेक्शन 4 पुलिस ऑफिसर इशूज द रिटर्न ऑर्डर टू अदर लोकेलिटीज और पर्सन्स टू अटेंड द सर्च, इफ देयर इज नो पर्सन इज अटेंड द सर्च सच दोज पर्सन्स आर लाइबल फॉर पनिशेबल अंडर सेक्शन 187 ऑफ आईपीसी 187 ऑफ आईपीसी दे कमिटिंग द ऑफेंस अंडर सेक्शन 187। सो इट इज क्लियर हेयर आई थिंक। नाउ क्वेश्चन नंबर 72, वेयर अ मजिस्ट्रेट नॉट इम्पावर्ड बाई लॉ टू इशूज अ सर्च वारंट फॉर अ प्लेस सस्पेक्टिंग कंटेनिंग अ स्टोलन प्रॉपर्टी एंड एररसली इशूज अ सर्च वारंट, ऑप्शन ए हियर द सर्च प्रोसीडिंग शैल बी वॉइड एंड लाइबल टू बी सेट असाइड, द सर्च प्रोसीडिंग शैल नॉट बी वॉइड एंड नॉट लाइबल टू बी अ सेट असाइड, सर्च प्रोसीडिंग शैल बी अ सेट असाइड ओनली इफ चैलेंज बाय एनी पर्सन एग्राइव्ड बाय द सर्च, ऑप्शन डी आइदर ए आइदर और सी। सो हियर आंसर ऑप्शन डी इज करेक्ट आइदर ए, द सर्च प्रोसीडिंग शैल बी वॉइड और लाइबल टू बी सेट असाइड एंड द सर्च प्रोसीडिंग शैल बी सेट असाइड ओनली इफ चैलेंज बाय एनी पर्सन एग्राइव्ड बाय सर्च। तो इस सेक्शन में बताया गया है कि जो भी सर्च की जाती है जब मजिस्ट्रेट उसको करने के लिए एम्पावर्ड नहीं है और वो सर्च स्टोलन प्रॉपर्टी के लिए सर्च कराने के लिए एम्पावर्ड नहीं है और वो एररसली जो है यानी गलती से या फिर गलती पूर्वक उसको क्या करता है सर्च कराता है, तो यहाँ पर उसके द्वारा जो कार्य किया गया है वो नल और वॉइड हो जाएगा। और नल और वॉइड तभी होगा जब कोई पार्टी इस चीज़ को चैलेंज करती है। तो ऑप्शन डी इज़ करेक्ट हियर। क्वेश्चन नंबर 73, सेक्शन 93 ऑफ 3 सीआरपीसी प्रोवाइडेड दैट नो मजिस्ट्रेट अदर देन डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और अ जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेल इशूज अ वारंट ऑफ सर्च फॉर डॉक्यूमेंट पार्सल एंड अदर थिंग्स इन कस्टडी ऑफ पोस्टल टेलीग्राफ अथॉरिटी, इफ एनी मजिस्ट्रेट नॉट सो स्पेसिफाई इशू सच वारंट। या इस क्वेश्चन में ये कहता है कि जहाँ पर किसी पोस्ट ऑफिस में कोई पार्सल है या कोई ऐसा तार है डाक है टेलीग्राम है उसकी सर्च करनी है, तो यहाँ पर जिसको सर्च करने का अधिकार जुडिशियल मजिस्ट्रेट को दिया गया है या फिर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को दिया गया है, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को दिया है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को दिया गया है, और परंतु यहाँ पर कोई ऐसा मजिस्ट्रेट है जिसको इसी पावर नहीं दी गई वो सर्च कंडक्ट कराता है तो क्या होगा, इसके लिए यहाँ पर द सर्च प्रोसीडिंग शैल बी वॉइड, सर्च प्रोसीडिंग शैल बी वॉइडेबल इफ़ चैलेंज्ड एट द टाइम ऑफ इंस्टेंस ऑफ अ पर्सन एग्राइव्ड शैल बी रिमेन वैलिड और नन ऑफ द अबव, सो हियर सर्च प्रोसीडिंग शैल बी वॉइड। तो इस तरह की जो प्रोसीडिंग होंगी वो वॉइड कही जाएंगी क्योंकि यहाँ पर जो सर्च करने की पावर है वो सिर्फ दो ही मजिस्ट्रेट को दी गई है जिसमें कि एक जुडिशियल चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट आता है और एक जो है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट आता है। क्वेश्चन नंबर 74, द नॉन कॉग्निजेबल केस व्हेन अ मजिस्ट्रेट ऑर्डर द पुलिस टू इन्वेस्टिगेट इन दैट इट will be at per the cognizable offense in case and the police will have all power in respect of investigation. Including the power of
arrest without warrant, except the power of arrest without warrant. Both are correct depending on a circumstance, none of the above. So, question 74. So, it is the provision of section 155, subsection 3. So, here, including the power of arrest without warrant. Option A is correct here. In the non-cognizable case, the magistrate order the police officer to conduct the investigation. So, such police officer having all power as a cognizable offense, but he has no power to arrest without warrant. So, here, question number. यानी यहाँ पर इस section में ये कहता है कि जहाँ पर असंज्ञेय अपराध के बारे में बताया गया और मजिस्ट्रेट जो है पुलिस अधिकारी को असंज्ञेय अपराध का अन्वेषण करने की शक्ति देता है, तो उस स्थिति में पुलिस अधिकारी को सारी शक्तियाँ प्राप्त होंगी जो संज्ञेय अपराध में होती हैं, सिवाय उस व्यक्ति को बिना वारंट के गिरफ्तार करने के। तो यही बात कही गई थी इस सेक्शन में। अब आते हैं हम लोग सेक्शन नंबर 75। सो सेक्शन 39 एंड 40 ऑफ सीआरपीसी makes it mandatory to give information regarding commission of certain offence. Such information can be given a magistrate, police officer, either to a magistrate or to a police officer, magistrate or police officer, both simultaneously. So, in this question, answer is here, option C, either to magistrate or to police officer. Section 39 and 40 provided that they are providing some list of offenses, and where there those persons are happening of offense and committing offense, and in the presence of other civil persons. So these civil persons are liable to inform the police officer or magistrate. Some sections are, it belong to a village or normal place. So these are local civil persons are liable to inform the magistrate or police officer. So option C is correct here. यहाँ पर ये बताया गया कि section 49 में और section 39 में और section 40 में यहाँ पर कुछ व्यक्तियों के दायित्वों को बताया गया कि जो पुलिस अधिकारी को सूचना देंगे किसी अपराध होने की। तो कुछ विशेष अपराध दिए हैं, जैसे आईपीसी का सेक्शन 121, 126, 130, 143, 144, 47. These are very offense related to the nation and offense against body like 302, such type of offense lists. तो यहाँ पर उनकी ड्यूटी होगी लोगों की कि वो इन्फॉर्मेशन दें। These are very heinous offense and the very sensible offense. That's why this provision is provided. Section 40 क्या है कि section 40 is provide the affairs of village. Any officer or village officer appointed for the taking the cognizance of the affairs and to provide such information to police officer or magistrate. यहाँ पर section 40 में कहा गया कि एक ग्राम अधिकारी होगा जो कि ग्राम की सारी जो भी कार्यकलाप वहाँ होते हैं अपराध से संबंधित, उनकी जानकारी जो है पुलिस अधिकारी को या मजिस्ट्रेट को देने के लिए बाध्य होगा। तो उसी के बारे में सेक्शन 40 में बताया गया है। आते हैं सेक्शन 76। व्हेन द पुलिस ऑफिसर रजिस्टर अ केस रिगार्डिंग द कमीशन ऑफ कॉग्निजेबल ऑफेंस, द रजिस्ट्रेशन ऑफ द केस अंडर सेक्शन 154, सेक्शन 155, सेक्शन 156, सब सेक्शन 3, सेक्शन 190 सीआरपीसी। सो हियर आंसर इज सेक्शन 154. The 154 provided the provision of FIR, first information report, but there is no definition of FIR. There is only provision of FIR where there happening of the cognizable offense, the police, the person, either such offense is against him or not, provide the first information to nearest police station. So this is known as FIR according to this section. So here answer is option A. Question number 77. The usually a copy of FIR is filed with the magistrate having a jurisdiction to take a cognizance by a police officer in compliance to section 156, section 157, section 158, section 159.
So here answer is section 157. So usually the copy of FIR filed with the magistrate having a jurisdiction to take a cognizance under section, the copy of the compliance with section 157 of CRPC. So 157 provided that the procedure for the investigation and send the FIR copy to the magistrate. Question number 78. The delay in dispatching the FIR to the magistrate under section 157 of CRPC shall always throughout the prosecution case in its entirety and shall never be a circumstance providing a legitimate basis for suspecting the FIR. May or may not be a circumstance providing a legitimate basis of suspecting FIR depending on the fact and circumstance and brought on record, either B or C. So here answer is option C. May or may not be a circumstance providing a legitimate basis of suspecting FIR depending on the fact and circumstance brought on the record. तो इस सेक्शन में ये कहता है कि जहाँ पर FIR 157 में पहुँचने में देर हो गई है, पुलिस ने उसको देर से FIR की कॉपी वहाँ पर पहुँचाई है, तो उससे क्या प्रभाव पड़ता है, तो इसमें जो प्रभाव है वो पड़ भी सकता है नहीं भी पड़ सकता है, परंतु यहाँ पर सर्कमस्टेंस देखे जाएंगे और उस आधार पर जो है अधिकतर ये देखा जाता है कि प्रभाव नहीं पड़ता है, तो यहाँ पर उसके फैक्ट्स को रिकॉर्ड किया जाएगा और पुलिस ऑफिसर यानी पुलिस जो है वो अपना आगे इन्वेस्टिगेशन चालू रखेगी और मजिस्ट्रेट को ये रिपोर्ट दी जाएगी, मजिस्ट्रेट उसको बस ध्यान रखेगा कि ये जो FIR कॉपी आई है ये डिले आई है, वो इसको यहाँ पर राइट डाउन कर देगा और उसको इस फैक्ट को ये सर्कमस्टेंस को आगे जाके इसको लिया जा सकता है. कम टू द पॉइंट्स सेक्शन क्वेश्चन नंबर 79. वेयर द FIR इज डिस्क्लोजेस एंड प्राइमा फेसी द कमीशन ऑफ अ कॉग्निजेबल ऑफेंस and there is a delay in sending the FIR to a magistrate under section 157. So same type of question. The investigation must be go on. Investigation can order for stopping for investigation on the account of delay in sending the FIR. The magistrate can order for stopping of investigation irrespective of delay in sending the FIR. Option D here. Magistrate can order for stopping the investigation generally. So in this question answer is here option A. Investigation must go on. The FIR disclosed that here prima facie commission of cognizable offense. इस question में ये बताया गया कि अगर FIR की copy late हो जाती है वो परंतु वो दिखाती है कि प्रत्यक्ष रूप से कि यहाँ पर संज्ञेय अपराध हुआ है, तो मजिस्ट्रेट जो है ऐसा ऑर्डर देगा कि इन्वेस्टिगेशन कंटिन्यू रखी जाए, निश्चित रूप से आगे बढ़ाई जाए और इस तरह की FIR डिले होने से उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा. यहाँ क्लियर कट में मस्ट का प्रयोग किया गया, इसलिए तो देयर मस्ट बी इन्वेस्टिगेशन गो ऑन. लास्ट क्वेश्चन हियर क्वेश्चन नंबर 80. द इन्वेस्टिगेटिंग पुलिस ऑफिसर इन अ केस हैज पावर टू रिक्वायर अटेंडेंस ऑफ अ पर्सन acquainted with the fact and circumstance. So here two very important, acquainted with fact and circumstance of the case under section 158 of CRPC, option B 159 of CRPC, option C 160 of CRPC, option D 161 of CRPC. So here answer is 160 of CRPC. So 160 provided that the police officer power to require the attendance of witness, यानी पुलिस ऑफिसर की यहाँ पर पावर दी गई है कि वो विटनेस को बुलाने के लिए जो है विटनेस को बुलाने के लिए उसको सशक्त किया गया है और विटनेस जो होंगे वो पुलिस ऑफिसर्स यानी पुलिस स्टेशन में आकर जो है आना उनका अनिवार्य है, परंतु यहाँ पे कुछ लोगों को छूट दी गई है. There are a privilege getting by some persons if the witness is less than age of 15 year.
15 year. If the witness is getting the age of 15 year or less, in the condition of male, such condition for male, so there is no need to present before the police officer in police station. Option 2 here, the second person is getting privilege. If the person in male condition is getting the age above 65 year, अगर उस व्यक्ति उस विटनेस की एज 65 साल से ऊपर है तो वो भी पुलिस स्टेशन में आने के लिए बाध्य नहीं है. अगर मेल में 15 साल से कम उम्र का बच्चा है तो वो भी कोर्ट पुलिस स्टेशन में आने के लिए बाध्य नहीं है. तीसरा व्यक्ति है जिसको वरीयता दी गई है यहाँ पर कुछ, वो व्यक्ति है मेंटल वीकर पर्सन, जो मेंटल रूप से वीकर है, कमज़ोर है मानसिक रूप से, उसको भी पुलिस थाने में आने की ज़रूरत नहीं है. थर्ड पर्सन इज वुमेन. सेक्शन 160 में पुलिस जब ऑर्डर करती किसी पर्सन को, द पुलिस ऑर्डर द अटेंडेंस ऑफ द विटनेस, द वुमेन शैल नॉट बी मैंडेट टू प्रेजेंट बिफोर द पुलिस ऑफिसर एट पुलिस स्टेशन. सो द यहाँ पर महिला भी पुलिस ऑफिसर के सामने पुलिस स्टेशन में आने के लिए बाध्य नहीं है. इन सभी व्यक्तियों के लिए पुलिस को या पुलिस ऑफिसर को इनके बताए या इनके घर पर जाकर ही इनकी गवाही लेनी होगी, इनके जो एविडेंस हैं वो कलेक्ट करने होंगे. दीज पर्सन्स आर नॉट बाउंड टू प्रेजेंट बिफोर अ पुलिस ऑफिसर एट पुलिस स्टेशन. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. प्लीज़ कीप वॉचिंग दिस वीडियो एंड शेयर दिस वीडियो टू योर फ्रेंड. डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब दिस वीडियो. थैंक यू.